सुबह 7 बजे मैं तुंगनाथ महादेव का ट्रैक स्टार्ट करती हूँ और ये ट्रैक कुछ 3.5 किलोमीटर का है वन साइड। इस ट्रैक को जवान बुजुर्ग सब कर सकते हैं, बस आपको फिजिकली फिट होना ज़रूरी है। अगर आप कैपेबल नहीं है तो आप खच्चर कर सकते हैं। 1500 रुपये लगेगा आपको वन साइडेड, और इन सुंदर व्यू के साथ आपको ज़्यादा थकान महसूस भी नहीं होगी। अगर महसूस होती है तो रास्ते में खीरा और कुछ रिफ्रेशमेंट लीजिए। एक रेनकोट ज़रूर रखना, ऊपर बारिश लगी रहती है। और धीरे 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 आप अपना ट्रैक कंटिन्यू रखो। आप अपनी मंजिल पे कब पहुँच जाएंगे आपको पता ही नहीं लगेगा, और आप पहुँच जाएंगे दुनिया के सबसे ऊंचे शिव मंदिर तुंगनाथ महादेव।